इसने वो बंद कर दी मैंने जब रुक दिया। और नीचे कुछ लगा लेते ना, पेट्रोल बच जाता हैं। हाँ, किसी चीज़ में रख के धोया करो ना, उतना पेट्रोल बच जाया करेगा। अरे तो एक वो डब्बा ही तो रखना है, काम में आता रहेगा वही, और क्या। हाँ तो जाकर जल्दी है मुझे। अरे अब इसमें क्या जल्दी, काम भी तो नहीं है तुम्हारे पास। नीचे वो कटोरा कोई रख लो, उसी में धोया करो, बढ़िया पेट्रोल का पेट्रोल। ज़्यादा ज़्यादा उड़ जाएगा, 100 ग्राम उड़ जाएगा, इससे ज़्यादा क्या उड़ेगा। यूँ ही धोएगा था, यूँ ही ऐसे ही धोए जैसे तुम बता। यानी 95 रुपये लीटर है पेट्रोल तो। तुम्हारा तो खड्डा नहीं मैंने भाई। यार हमसे भी लोग यार 95 रुपये पेट्रोल के। मैंने तुम्हारा तो खड्डा नहीं भाई। हाँ, अब इसे एकदम चकाचक हो जाता है वैसे पेट्रोल से। जब बड़ा सामान धोया है ना, लगाना पड़ा है हमें वो कपड़ा दुकान। पर वो अगर एक माल छोटा सा देखिए उधर एक पड़ा एक माल देख देख है कालू रेड माल होगा। कार्बन जम रहा है इनमें। गंद आ जाए इसमें, गंदी तो दिख रही है। ये तो सील पैक होता है एकदम, इसमें कहाँ से आएगा। सब आ जा, आदमी कपड़े पहन रहे हैं अंदर मट्टी की जगह है। अब वो इतना सील पैक नहीं होता ना, खुला रहता है कहीं नहीं तो कहीं से। बंदा ज़्यादा सील पैक हो जाए इससे। अच्छा ना, ये सबसे ज़्यादा सील पैक रहता है, इसमें कहाँ से मिट्टी इतनी कुछ जावे। जब चलेगी ना हाँ। पानी ऐसी चीज़ है, पानी। अच्छा हाँ, पानी के थ्रू जाता होगा। पानी तो बना हुआ है 10 इसमें। हाँ, गाड़ी धुलवाने कितने पैसे। 300 200 रुपये हुआ करते हैं, 200 250 जा लिए। यानी पूरी सर्विसिंग अंदर बाहर नीचे ऊपर। ऊपर से डाल दो ना तेल तो। उल्टा सिस्टम कर रखा है इसका। कौन सा ऑयल है ये यूज़ करते हो। इंजन ऑयल। चाबी से इतना पूरा लोड उठ जाता है। चाबी से इसका पूरा लोड उठ जाता है, हाथ से इतना जाम घूम रहा है। इसमें भी टैमिन हो, टैमिन देख ये रहा टैमिन। हर उसको मिलेगी बिंदी से लगा रहा हूँ मैं उसका रखो। अगर ये भी गलत लग जाए ना तो स्टार्टिंग में फर्क आएगी। बिंदी के हिसाब से लगाना हो इसे। देख हाँ, इसमें भी है, सब में है।
ख़त्म होगी नहीं खोलो। मैं तो काट दूंगा मैं इतनी, 2 सेल्फ कर दूंगा इतनी नहीं और। अब इतनी ग्रीस लगा दिए, एक कम से कम चल जाएगी 5-6 साल तो। वो तो नीचे नीचे निकल जा रहा होगा तेल, तो पता चले ज़्यादा चिकना हो गया, फिसलने लगा। गाड़ी की गरारी फिटिंग हो रही है, सेल्फ लॉक होता है जो। दिखा दे मालिक को, देख कितना साफ सुथरा करके कर रहा। वीडियो बन रही है बाकायदा। इतना तो मैं करता नहीं। वीडियो बना खूब। हाँ, यूट्यूब पे भी डालेंगे हम तुम्हारी वीडियो। ना, ना, हाँ, हाँ। फिट नहीं बैठ रहा। देख रहे हो ना? हाँ, बिना बैठा। अब बैठ गया। लगा एक दो बार और खुली है गाड़ी, है ना, ऐसा लग रहा है। पहली बार तो इतना इसमें ये क्यों है डैमेज? अभी देख कर रहा होता नहीं, डैमेज भी काट दूँगा। अच्छा, ये तुम्हारा है। दिमाग सफाई पे चल। इस चीज़ को क्या कहते हैं? इस चीज़ को क्या कहते हैं? कौन सी? ये जिस पे रख रखा है। ये तो हो जाएंगे हमारा, हैं? ये तो गाड़ी का हो जाएंगे पुराना। अच्छा, जैक है ना गाड़ी वाला। हाँ, यानी काम में ले रखा है उसे। बढ़िया काम में आ रहा है। वो भी गाड़ी का ही है, जिसमें वो चला रिंग पिस्टन। अच्छा, रिंग चला है जिसमें इंजन में अंदर वो है। बड़ी गाड़ी का होगा किसी। हाँ, स्कॉर्पियो का। हाँ, सेल्फ गरारी है ना।
ये क्या चीज़ है? ये आपके पीछे यही करेगी जब सेल्फ मारेंगे वहाँ से, अच्छा। यही करेगी इसको। जब गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी तो इसी का काम है, पीछे घटाना। अच्छा, आगे पीछे करना गाड़ी। नहीं, जैसा चाबी मार दी हाँ। तो ये काम कर देगी या पीछे खींच लेगी इसको। अच्छा। अन्य अगर इसमें फंसी रही तो इंजन के साथ नहीं घूम जाएगा, हाँ हाँ इंजन के साथ घूम जाएगा फिर। हाँ, सही बात। इसका मतलब है काम कर दिया इनने अपना फ्री। अगर ये शॉर्ट होगी तो साथ ही घूम जाएगा, इंजन की बन जाएगी तुरंत। इंजन का, सेल्फ की, सेल्फ का। जितना तार टूर हटाएंगे इतने बंद करेंगे इतने। बड़ी घिस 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 स्टार्ट हो रही है। अब देखते हैं क्या स्टार्ट होती है। यानी आज ये गाड़ी फिट हो जाएगी एकदम तैयार।